किसको गर्म करेंगे? मेरा फ्लक्स कहाँ जा रहा है? आईसी के ची पहुंचा दिया। केयरफुली ध्यान देना, ठीक है। ट्यूजर मेरे हाथ में, चारों तरफ हम लोग क्या दे रहे हैं? हीट। हुआ कि नहीं हुआ? बुलबुले बाहर आने लगे। एक कोने पे ऐसे दबा के चेक करो, ठीक है। ऐसे दबाया, दब रहा है, हो गया। और चारों तरफ से क्या दे देना है? बस अभी होल्ड किया, ठीक है मेरे भाई। जब मुझे ये लगेगा मेल्ट हो गया तो अपने ट्यूजर को ऊपर की तरफ उठाऊंगा। निकल गई ऐसे। अब बताओ एक भी पैड निकला है क्या? तो ऐसे निकालना सही रहेगा या स्क्रैपर से निकालना सही रहेगा? ऐसे सही रहेगा ना। एक भी पैड मेरा उखड़ा क्या? नहीं उखड़ेगा मेरे भाई, समझ में आ रहा है?